दोस्तों ये लड़की जंगल में घूम रही थी जब उसके पास 23 फुट के एक पाइथन ने आकर उस पर अटैक कर दिया और उसे पूरी तरह जकड़ लिया और धीरे धीरे उससे निगलने लग गया। तब दोस्तों उसके साथी उसे ढूंढने निकले तो उसे जंगल में उसके चप्पल और उसके हाथ में जो चाकू था वो मिला। उसके बाद दोस्तों जब वो जंगल में अंदर वो ढूंढते गए तो उन्हें जंगल में एक बड़ा सा पाइथन पड़ा हुआ मिला जिसका आकार बहुत ही बढ़ गया था। दोस्तों गाँव वालों ने और उसके साथी ने मिलकर उसे मार दिया और उसके बाद जब उसके पेट को काट के देखा तो दोस्तों वो लड़की उसके पेट के अंदर थी। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताना और शेयर करना।